इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे जियो सेटअप बॉक्स के अंदर अगर हम चलाते हैं तो उसमें अगर कुछ हम देखते हैं लाइक मूवीज़, वीडियोस वगैरह, तो उनमें ऑडियो अगर हमें नहीं मिल पाती है, उनमें वॉल्यूम प्रॉब्लम आती है, तो हमें क्या करना चाहिए ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। देखिए, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर अपने रिमोट के वॉल्यूम को चेक कर लेना पड़ेगा। जैसे कि मान के चलिए यहाँ पर वॉल्यूम कम है तो उसे बढ़ा देना होगा, ठीक है। मान के चलिए किसी वीडियो पर या किसी मूवीज़ पर नहीं आ रहा तो एक बार बढ़ा कर देख लीजिए इसको। अगर मे बी उसके बाद आपको आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। इस वाले रिमोट के साथ साथ अब हम यहाँ पर एलईडी यूज़ कर रहे हैं तो इसका रिमोट भी एक दफ़े चेक कर लीजिए। इसकी मान के चलिए अगर आपका सेटअप बॉक्स का रिमोट ठीक ठाक है लेकिन आपके यहाँ इसका नहीं है तो इसका भी वॉल्यूम यहाँ पर बढ़ा कर देख लीजिए। इस पर देख लीजिए कि म्यूट ना लगा हुआ हो, ठीक है। म्यूट इस पर लगा हुआ होगा तो उसके वॉल्यूम का कुछ असर नहीं होगा। तो दोनों के बटन वॉल्यूम को आप इंक्रीज़ करिएगा। तो सबसे पहला मेन जो चीज़ है वो यही है। उसके बाद आपको स्विचेस वगैरह भी चेक कर लेने हैं, अपने सेटअप बॉक्स में सही से लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको स्विचेस वगैरह HDMI को भी चेक कर लीजिएगा, जो टीवी के पीछे होती है वो सही लगी हुई होनी चाहिए, ठीक है। अब इसमें एक काम करिए आप कि स्विचेस को वगैरह को सब चीज़ को चेक कर लीजिए, सही से लगे हुए होने चाहिए। एंड एक बार अपने सेटअप बॉक्स को बंद करके देखिए, LED को बंद करके देखिए। उसके बाद अगर आपके जो मतलब साउंड वगैरह आते हैं तो ठीक है, नहीं आते हैं तो फिर यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको जो है अपने सेटअप बॉक्स की जो है यहाँ पर सेटिंग्स में जाना पड़ेगा उसके बाद, ठीक है। तो सेटिंग्स में चलते हैं यहाँ पर। एंड यहाँ पर जब आप नीचे जाएंगे तो डिस्प्ले एंड ऑडियो सेटिंग्स दिखाई देगी, इस पर भी आपको क्लिक करके चले जाना है। और यहाँ पर डिजिटल ऑडियो फॉर्मेट दिखाई देता है, आपको इस पर टिक करना है। और यहाँ से मे बी अगर अगर आप ऑटो लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक ही ऑप्शन है, अगर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। इस पर टिक करके आप चला कर देखिएगा, अगर चल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप ऑटो पर दोबारा क्लिक कर दीजिएगा। और सेटिंग्स मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि आपको क्या क्या और करना पड़ेगा। आपको यहाँ से बैक लाना है और बैक ला देना है, ठीक है। रहना सेटिंग्स में ही है, लेकिन आपको यहाँ पर अबाउट में जाना है। और अबाउट में जाने के बाद आपको अपडेट भी चेक कर लेना है कि आपके HTB में सॉफ्टवेयर अपडेट आ रहा है या नहीं। अगर आ रहा हो तो उसे अपडेट ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि अपडेट के भी कभी कभी इशू क्रिएट हो जाते हैं, तो अपडेट ज़रूर करिएगा, ठीक है। और मान के चलिए आप अपडेट कर लेते हैं, लेटेस्ट अपडेट मिल जाता है, उसके बाद भी यहाँ पर ठीक नहीं होता है, तो बस सिर्फ फिर एक ऑप्शन रहता है यहाँ पर कि आप यहाँ पर इसे रीस्टार्ट कर लीजिए, ठीक है। रीस्टार्ट करेंगे तो मे भी यहाँ पर आपके जो साउंड्स हैं वो आ जाएंगे। बाकी अगर नहीं आते हैं तो फिर आप अपने यहाँ पर टीवी के अंदर भी दिखा सकते हैं कि उसके अंदर अगर आपके ख़राब तो नहीं हो गए हैं आपके साउंड वगैरह, ठीक है। तो ये प्रोसेस रहता है इसका। बस अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।